आज मैं आपको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से जुड़ी एक विशेष बात बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, आपने देखा होगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी घड़ी उल्टी पहनते हैं। दोस्तों, उसका कारण यह है कि वह एक बहुत बड़ी कंपनी की घड़ी पहनते हैं जिसकी कीमत 20,000 से 2 लाख के बीच में। और नरेंद्र मोदी को एक बुरी आदत है बार बार समय देखने की। और दोस्तों, किसी को बुरा ना लगे इसलिए वो अपनी घड़ी को उल्टा पहनते हैं जिससे किसी को पता ना चले, डिस्टर्ब ना हो मीटिंग में कभी भी। दोस्तों, वह अपनी घड़ी को बार बार समय के अनुसार देखते रहते हैं और चेक करते रहते हैं कि मैं किसी चीज़ के लिए लेट ना हो जाऊं। दोस्तों, ऐसे वीडियो के लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए।